Hello and welcome kids once again to your SST classes of grade 4. And in this part of the video kids, I am going to further explain chapter number 12, that was about means of transportation, in which I have already explained you about the introduction and about the means of transport types. So let's have a quick recap of the first part of this chapter, which I have explained about means of transportation, that yes, टुडे एवरी डिस्टेंस इज अचीवेबल, मतलब हम हर डिस्टेंस को कवर कर सकते हैं, उसे पा सकते हैं, हर दूरी को तय कर सकते हैं. वाई इज इट सो? इट इज जस्ट बिकॉज ऑफ द इम्प्रूव्ड मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन अवेलेबल वर्ल्ड वाइड. और ऐसा इसलिए है क्योंकि जो यातायात के साधन हैं और जो बातचीत करने के जो मीन्स हैं, जो साधन हैं, उनके जो जो भी उससे रिलेटेड साइंटिफिक डेवलपमेंट और टेक्निक्स हैं, ठीक है, दे आर वेरी मच वेल डेवलप्ड. वो बहुत अच्छे से उन सब चीज़ों का की डिस्कवरी और डेवलपमेंट प्रगति की गई है. फॉर एग्जाम्पल, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, टुडे वी आर हैविंग फास्ट रनिंग कार्स, बसेस, देन वी आर हैविंग रेलवेज, एरोप्लेन्स. ओके, सो दीज मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट हैव मेड इट पॉसिबल टू कवर लॉन्ग डिस्टेंसेज ओवर अ शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम. ओके, वी कैन गो टू सम अदर कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड वाया एयर ट्रांसपोर्ट. ओके, now then we have studied about means of transport, that there are three means of transport: land, water, air. The vehicles, the automobiles, the means of transport which run on the land, okay, which walk on the land, which are found on the land, they are known as means of land, means of transport. For example, bus, cars, scooters, etc. The means of transport which travel in water, which travel over water, that are known as water transport. And the means of transport which travel by air, via air, that is known as air transport. Then about land transport, we have studied about, it includes roads and railways. Yes, railway tracks are also built on land only. So in land transport, there are roads and railways. Okay, vehicles like automobiles, like buses, cars, trucks, they travel on the road, they move on the road, while trains, in which there are engines pull the compartments. Okay, so they travel on the railway tracks and they come in the category of railways. So India has the largest network of roads in the world. Okay, that is also a very good thing about our country, ki pure world mein sabse zyada jo sadke hain, network of roads hai, okay, that is in our country. The major roads connecting state capitals and important cities in India are called the national highways. Matlab jo bhi hamare country mein rajya hain, there are 28 states in our country. And each state is having its capital. Some states are having common capitals also, like Punjab and Haryana, they are having capital of Chandigarh, and like Andhra Pradesh and Telangana, they are having capitals of Hyderabad. So these roads are connecting the state capitals and important cities, and they are known as national highways. So there were three types of highways: national highways, state highways. Okay, then we have studied about the highest road in the world is the Leh Manali road. ओके, पूरे वर्ल्ड में अगर हम सबसे ऊंची सड़क की बात करें, देन इट इज द लेह मनाली रोड. सो ऑल दिस थिंग आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन इन द फर्स्ट पार्ट ऑफ दिस चैप्टर, दैट इज मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन वीडियो. टुडे आई एम गोइंग टू फर्दर एक्सप्लेन दिस चैप्टर. ओके, एंड दैट इज बीइंग स्टार्टेड फ्रॉम पेज नंबर 96. एंड द नेक्स्ट सब टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर इज rail transport. Okay, we are going to study about rail transport. You must have done railway journey, all of you, maybe. Okay, railways are an ideal and important means of long distance transport. जो railways हैं वो एक बहुत ही ideal, मतलब बहुत ही अच्छे, सुविधादायक, okay, और बहुत ही important भी हैं, means of long distance transport. Long distance मतलब लंबी दूरी अगर तय करनी हो, लंबी दूरी की यातायात करनी हो, ट्रांसपोर्ट करनी हो, तो उसके लिए रेलवेज जो है बहुत ही आइडल और इम्पॉर्टेंट मीन्स है, उसके लिए बहुत ही अच्छे और बहुत ही जरूरी मीन्स ऑफ लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट में काउंट होते हैं रेलवेज. इन इंडिया द फर्स्ट रेलवे ट्रेन वॉज स्टार्टेड इन 1853 फ्रॉम बॉम्बे, नाउ इट इज कॉल्ड मुंबई, टू थाने, महाराष्ट्र. सो दीज बोथ प्लेसेस आर सिचुएटेड, आर प्रेजेंट इन महाराष्ट्र स्टेट. और जो पहली रेलवे ट्रेन स्टार्ट करी थी, जो पहली रेलवे ट्रेन चली थी हमारी कंट्री में, दैट वाज इन 1853. ओके, और कहाँ से कहाँ तक चली थी? तो बॉम्बे से थाने तक चली थी. ठीक है, थाने इज द नेम ऑफ अ प्लेस दैट इज इन महाराष्ट्र स्टेट ओनली, एंड अर्लियर इट वाज कॉल्ड बॉम्बे, बट नाउ इट इज नोन एज मुंबई.
Now, we have the largest railway network in Asia and the fourth largest in the world. Okay, हमारा जो रेलवे नेटवर्क है, मतलब जो रेलवे का पूरा जाल फैला हुआ है, जाल इन द सेंस कि जो रेलवे ट्रेन्स चल रही हैं, जो रेलवे ट्रैक्स बने हुए हैं हमारी कंट्री में, ऑल दिस थिंग्स कम्स इन द कैटेगरी ऑफ रेलवे नेटवर्क. मतलब रेल के थ्रू, बाय मीन्स ऑफ रेल ट्रांसपोर्ट, हाउ द कंट्रीज, डिफरेंट स्टेट्स, डिफरेंट सिटीज, दे आर कनेक्टेड, वेल कनेक्टेड फ्रॉम ईच अदर, विथ ईच अदर. दैट इज द मीन्स ऑफ, दैट इज द मीनिंग ऑफ, दैट इज द सेंस ऑफ रेलवे नेटवर्क. ओके, तो हमारे पास सबसे लार्जेस्ट, सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क है अगर हम एशिया कॉन्टिनेंट में कंसिडर करें. एशिया इज द नेम ऑफ अ कॉन्टिनेंट. ओके, तो अगर हम एशिया कॉन्टिनेंट में काउंट करें तो हमारी कंट्री इंडिया में ही सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क है. और अगर हम पूरे वर्ल्ड में कंसिडर करें अपनी कंट्री के रेलवे नेटवर्क को, तो दैट स्टैंड्स एट द फोर्थ पोजिशन. ओके, सो दैट इज ऑल्सो अ वेरी गुड थिंग कि सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क है एशिया में और फोर्थ लार्जेस्ट रेलवे नेटवर्क है. इट इज ऑन द फोर्थ पोजिशन इफ वी आर कंसिडरिंग ऑल ओवर द वर्ल्ड. नाउ थाउजेंड्स ऑफ पैसेंजर्स, PASSEN, पैसेंजर्स, GERS, थाउजेंड्स ऑफ पैसेंजर्स यूज इट फॉर गोइंग टू फार ऑफ प्लेसेस. मतलब हजारों की संख्या में जो यात्रीगण है, पैसेंजर्स मीन्स यात्रीगण, दोज हु ट्रेवल वाया रेलवेज, ओके, दोज आर नोन एज पैसेंजर्स. और passengers is any such person who travels via any means of transport, whether it is a public transport or whatever. Okay, like if somebody is traveling via bus to Agra, so those are known as passengers. Okay, travelers or passengers, but basically the passenger word, it is mostly used in case of for those persons, those who travel via trains. Okay, so thousands of passengers use it for going to far off places. Far off places means दूर दराज के जगहों में जाने के लिए, मतलब from one place to going to a far off another place, passengers, people are using this means of transport for their traveling. Okay, railways help in carrying heavy and bulky goods. Railways सिर्फ passengers को ही travel करवाने में help नहीं करता, it is also help in carrying heavy means बहुत भारी. ओके, वेरी हैवी वेट. एंड बल्की मीन्स जब बल्क में बहुत सारा सामान हो. बल्क का मतलब है व्हेन द नंबर और क्वांटिटी ऑफ द गुड्स, गुड्स मीन्स थिंग्स, आर्टिकल्स, मटेरियल्स, गुड्स का मतलब है सामान. तो जब नंबर और क्वांटिटी ऑफ द गुड्स, इट इज वेरी मच लार्ज नंबर ऑफ क्वांटिटीज ऑफ गुड्स, दैट इज द सेंस ऑफ बल्की. तो बहुत काफी हैवी और काफी बल्क में बहुत सारा सामान जब होता है, उसको कैरी करने के लिए, वन प्लेस से अनदर प्लेस तक ले जाने के लिए, उसकी ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी रेलवेज हेल्प करती है. और वो गुड्स किस फॉर्म में हो सकते हैं, तो दीज इंक्लूड, दीज वर्ड हैज कम फॉर द गुड्स, सो दीज इंक्लूड कोल, मिनरल्स, फूड ग्रेन्स, फर्टिलाइजर्स, सीमेंट एंड मेनी अदर गुड्स. ओके, सो दीज आर सम ऑफ द फ्यू एग्जाम्पल्स, दीज आर द फ्यू एग्जाम्पल्स ऑफ द गुड्स, हैवी एंड बल्की गुड्स विच रेलवेज हेल्प टू हेल्प इन कैरिंग. सो एग्जाम्पल्स ऑफ दीज गुड्स इंक्लूड कोल हो गए, मिनरल्स मीन्स खनिज पदार्थ, फूड ग्रेन्स हो गए, फर्टिलाइजर्स, फर्टिलाइजर्स आर द केमिकल सब्सटेंसेस विच आर एडेड इन द सॉइल टू इंक्रीज द फर्टिलिटी ऑफ द सॉइल. देन सीमेंट, इट इज यूज इन द कंस्ट्रक्शन पर्पसेस, लाइक कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग्स, रोड्स, स्कूल्स, ऑफिसेस, ब्रिजेस एक्सेट्रा. और उसके अलावा भी बहुत सारे सामान होते हैं विच रेलवेज हेल्प इन कैरिंग. नाउ द लॉन्गेस्ट रेलवे रूट इज बिटवीन जम्मू तवी इन द नॉर्थ टू कन्याकुमारी इन द साउथ. अगर हम सबसे लंबे रेलवे रूट, सबसे लंबे रेलवे रास्ते की बात करें, रूट मीन्स होता है रास्ता. ओके, तो अगर हम सबसे लंबे रेलवे रास्ते की, रेलवे रूट की बात करें अपनी कंट्री में, तो ये किसके, किन दोनों प्लेसेस के बीच में है, तो इट इज बिटवीन जम्मू तवी इन द नॉर्थ. ऑब्वियसली जम्मू तवी हमारे भारत के उत्तर दिशा में है, उत्तर भाग में है. ओके, इट इज इन द नॉर्थ ऑफ आवर कंट्री. जम्मू तवी इज द नेम ऑफ द प्लेस. सो जम्मू तवी इन द नॉर्थ टू कन्याकुमारी, KANIYA, कन्या, KUMARI, कुमारी, कन्याकुमारी इन द साउथ. तो सबसे लंबा रेलवे रूट है जम्मू तवी नॉर्थ में और कन्याकुमारी जो साउथ में है. इन दोनों के बीच में जो रेलवे रूट है, इन दोनों प्लेसेस को जो रेलवे ट्रैक कनेक्ट कर रही है, सो दैट इज द लॉन्गेस्ट रूट, रेलवे रूट इन आर कंट्री. ओके, सबसे लंबा अगर कोई रेलवे रास्ता है, ठीक है, तो दैट इज बिटवीन द जम्मू तवी इन द नॉर्थ टू जम्मू तवी से कन्याकुमारी जाने के लिए इन द साउथ. ओके,
इट कैन बी ट्रेवल्ड ट्रेवल्ड इट कैन बी ट्रेवल्ड इन लेस देन टू डेज और सबसे लंबा रूट होने के बावजूद भी इन स्पाइट ऑफ दैट दिस रूट कैन बी कवर्ड इन लेस देन टू डेज दो दिन से कम में भी इस रूट को कवर किया जा सकता है इस रास्ते को कवर किया जा सकता है by means of railway transport okay some trains like rajdhani and shatabdi express run at a very fast speed yes kids these two trains names are very important because these are the fastest running train in our country right now kuch trains jo hain jaise ki unka naam hai ye jo hai na trains ke name hai rajdhani and shatabdi express shata shatabdi BDI शताब्दी एक्सप्रेस ओके यू मस्ट हैव हर्ड दीज नेम्स तो ये कुछ ट्रेनों के नेम है जैसे कि राजधानी एंड शताब्दी एक्सप्रेस जो बहुत ही फास्ट स्पीड बहुत ही तेज गति पे रन करती हैं चलती हैं ओके नाउ द डिस्टेंस बिटवीन द रेलवे ट्रैक्स इज नोन एज अ गॉज आप यहाँ देख सकते हो ट्रेन हमेशा रेलवे ट्रैक्स पे चलती हैं ठीक है रेल की पटरियों पे चलती हैं तो उन दो रेल और हमेशा वो दो रेल की पटरियां आपको दिखेंगी जब भी आप रेलवे स्टेशन कभी जाओ तो यू मस्ट सी दिस थिंग ओके बट ऑलवेज गो एट दीज प्लेसेस अलोंग विथ योर एल्डर्स अलोंग विथ योर फैमिली मेंबर्स बिकॉज यू पीपल यू किड्स आर वेरी स्मॉल तो दो रेलवे ट्रैक्स के बीच की जो दूरी होती है उसे हम किस टर्म से जानते हैं गॉज जी ए यू जी ई ओके द डिस्टेंस बिटवीन द रेलवे ट्रैक्स इज नोन एज अ गॉज ओके रेलवे ट्रैक्स के बीच में जो डिस्टेंस होता है दो रेल की पटरियों के बीच में जो दूरी होती है उसको हम गॉज कहते हैं इन इंडिया देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ रेलवे ट्रैक्स अवेलेबल और इंडिया में थ्री टाइप्स ऑफ जो रेलवे ट्रैक्स हैं गॉज हैं वो मिलते हैं पाए जाते हैं अवेलेबल मीन्स टू फाइंड आउट ओके जो प्रेजेंट हैं दीज आर ब्रॉड गॉज दैट इज 1.67 मीटर वाइड जो ब्रॉड गॉज है उन दो रेलवे ट्रैक्स की डिस्टेंस कितनी होती है 1.67 मीटर मीटर इज द यूनिट ऑफ मीजरिंग डिस्टेंसेस ओके तो ब्रॉड गॉज मतलब उसकी डिस्टेंस होगी 1.67 मतलब दो रेलवे ट्रैक्स अगर वो ब्रॉड गॉज हैं तो उन दोनों के बीच की उन दो अगर दो रेलवे ट्रैक्स हैं ओके दीज आर द रेलवे ट्रैक्स जो आयरन से बने होते हैं और दो रेलवे ट्रैक्स के बीच की जो डिस्टेंस है ओके दिस इज द डिस्टेंस दैट इज नोन एज गॉज जी ए यू जी और अगर हम बात करें इंडिया में देर आर थ्री टाइप्स ऑफ रेलवे ट्रैक्स ओके ब्रॉड गॉज मीटर गॉज एंड नैरो गॉज तो ब्रॉड गॉज मतलब दो ट्रैक्स के बीच की डिस्टेंस कितनी होगी 1.67 मीटर वाइड वाइड मीन्स चौड़े तो ये 1.67 मीटर वाइड होंगे वेन इट इज ब्रॉड गॉज वेन इट इज मीटर गॉज देन इट इज 1 मीटर वाइड अगर मीटर गॉज होगी तो उन दोनों ट्रैक्स के बीच की डिस्टेंस बीच की दूरी 1 मीटर होगी एंड थर्ड वन इज द नैरो गॉज नैरो मतलब होता है पतला तो इसकी दूरी कितनी होगी तो 77 सेंटीमीटर वाइड अगर नैरो गॉज हुआ तो उन दोनों ट्रैक्स रेलवे ट्रैक्स के बीच की डिस्टेंस इट इज इन सेंटीमीटर इट इज 77 सेंटीमीटर वाइड सो दिस इज अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग रिलेटेड टू दिस टॉपिक विच यू शुड नो एंड लर्न नाउ द साइज ऑफ द रेलवे वैगन वैगन का मतलब समझते हो दिस इज द सबसे फ्रंट में तो रेलवे इंजन होती है विच पुल्स अदर कंपार्टमेंट्स अदर वैगन और उसके पीछे जितनी बोगियां लगी होती हैं जितने रेल के डब्बे लगे होते हैं उन्हें हम रेलवे कोचेस कहते हैं या कंपार्टमेंट्स कहते हैं या रेलवे वैगन्स कहते हैं ठीक है डब्ल्यू ए जी ओ एन एस ओके सो द साइज ऑफ द रेलवे वैगन एंड कोच तो जो रेलवे की गाड़ियां होती हैं जो उनकी साइज होती है वो इन ट्रैक्स के अकॉर्डिंग ही होती है ठीक है द साइज ऑफ द रेलवे वैगन एंड कोच कोच का मतलब होता है रेल के डब्बे इंक्रीजेज अकॉर्डिंग टू द टाइप्स ऑफ गॉज तो जैसे जैसे गॉज है जिस रेलवे जिस टाइप के रेलवे गॉज पे या रेलवे ट्रैक पे उस पर्टिकुलर ट्रेन को ट्रैवल करना है तो उस ट्रेन का जो साइज होता है वो भी उस ट्रैक के अकॉर्डिंग ही होता है ऐसा तो नहीं है ना कि रेलवे गॉज जो है वो ब्रॉड गॉज है दैट मीन्स 1.67 मीटर वाइड है इस रेलवे ट्रैक की दूरी है आई एम जस्ट गिविंग एन एग्जाम्पल इसकी दूरी है 1.67 मीटर वाइड तो रेलवे जो कोचेस जो रेलवे इंजन्स या रेलवे वैगन्स इस ट्रैक के ऊपर चलेंगे उनकी डिस्टेंस उनकी बॉडी साइज उनके जो मशीनरी पार्ट जो व्हीकल का पार्ट होगा उसकी साइज भी तो इतनी होगी तभी तो वो इस पे आ पाएंगे अगर हमने 2 मीटर के रेलवे गॉजेस बना दिए फिर तो वो इस पे रन ही नहीं कर पाएंगे वो तो रेलवे ट्रैक से नीचे उतर जाएंगे इज इट सो ना सो दैट्स वाई इट इज रिटन द साइज ऑफ द रेलवे वैगन एंड कोच इंक्रीजेज अकॉर्डिंग टू द टाइप्स ऑफ गॉज
तो रेलवे वैगन, रेलवे कोच, जो रेलवे रेल के डब्बे हैं, जो रेल्स हैं, उनको जिस टाइप के कोच पे चलना होता है, सॉरी जिस टाइप के ट्रैक पे चलना होता है, जिस टाइप के गॉज पे उनको रन करना होता है, तो उसके अकॉर्डिंग ही उनकी साइजेस इंक्रीज होती हैं या उसके अकॉर्डिंग ही उनकी साइजेस बनाई जाती हैं रेलवे ट्रेन्स के, ठीक है, वैगन्स के और बोगीज के. नाउ नैरो गॉज रेलवे लाइंस आर अवेलेबल इन हिली एरियाज. तो ये जो नैरो गॉज रेलवे लाइंस है, ये ज्यादातर कहाँ पे पाए जाते हैं, पहाड़ी इलाकों में, ठीक है, पहाड़ों पे जो रेलवे ट्रैक्स बने होते हैं, दोज आर ऑफ द विच टाइप, दोज आर ऑफ नैरो गॉज रेलवे लाइंस. दैट मीन्स द डिस्टेंस बिटवीन टू रेलवे ट्रैक्स मस्ट बी 77 सेंटीमीटर वाइड ओवर देयर, दैट इज इन द हिली एरियाज, मीन्स पहाड़ी इलाके. नाउ देयर आर लोकल ट्रेन्स फॉर मूवमेंट विद इन अ बिग सिटी. यस, बहुत सारे आपने लोकल ट्रेन्स के नेम सुने होंगे, स्पेशली मुंबई, कोलकाता, जो बड़े बड़े शहर हैं उनमें लोकल ट्रेनें चलाई जाती हैं, और वो किस लिए होती हैं, सो दैट पैसेंजर्स ट्रेवलर्स कुड मूव फ्रॉम वन प्लेस ऑफ अ सिटी टू अनदर प्लेस. मतलब एक ही टाउन, एक ही शहर में एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए बड़े शहरों में, ठीक है, क्योंकि काफ़ी लंबी लंबी दूरियां तय करनी होती हैं लोगों को, तो वहां की गवर्नमेंट लोकल ट्रेन्स भी रन करती हैं, ठीक है, और वो लोकल ट्रेन्स वो बिल्कुल जैसे बसेस होती हैं ना, सो इन द सिमिलर वे द ओनली डिफरेंस इज दैट येस दोज आर ट्रेन्स, तो दे मस्ट बी रनिंग ऑन द रेलवे ट्रैक्स ओनली. तो वो लोकल ट्रेन्स लोकल पैसेंजर्स के लिए होती हैं, उन लोगों के लिए जिनको विद इन द सिटी, विद इन दैट बिग सिटी, दे हैव टू मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. फॉर एग्जाम्पल, दे हैव टू मूव फ्रॉम देयर होम टू देयर ऑफिसेस, ओके, टू सम अदर फार ऑफ प्लेसेस फॉर देयर बिजनेस और वर्क पर्पसेस, फाइन. सो लोकल ट्रेन्स जो होती हैं वो किस तरीके के मूवमेंट के लिए होती हैं, दे आर मूवमेंट विद इन अ बिग सिटी, एक जो बड़ा शहर है उसके अंदर में ही मूवमेंट के लिए, उस शहर में ही वो मूव करती हैं, फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस ऑफ दैट बिग सिटी. सो फॉर दैट पर्पज लोकल ट्रेन्स आर देयर. नाउ कोलकाता हैज एन अंडरग्राउंड रेलवे कॉल्ड द मेट्रो. कोलकाता जो शहर है, दैट इज द कैपिटल ऑफ वेस्ट बंगाल स्टेट, सो उसके पास एक अंडरग्राउंड, अंडरग्राउंड मीन्स धरती के नीचे भी रेलवे ट्रैक्स बने हुए हैं, रेलवे स्टेशन बने हुए हैं, ठीक है, तो धरती अंडरग्राउंड जो रेलवे चलती है उसे मेट्रो कहा जाता है, ठीक है. इन दिल्ली ऑल्सो वी आर हैविंग द मेट्रो रेल फैसिलिटीज, ओके, दैट इज अबव द ग्राउंड ऑल्सो एंड अंडरग्राउंड रेलवे फैसिलिटीज ऑल्सो. सम अंडरग्राउंड, देर आर सम अंडरग्राउंड मेट्रो स्टेशन, ओके, विच आर बिल्ड अंडर द रोड्स, ओके. सो कोलकाता में अंडरग्राउंड रेलवेज हैं जिसे हम मेट्रो कहते हैं, और दिल्ली इज द सेकेंड सिटी इन इंडिया टू हैव द मेट्रो रेल. और दिल्ली जो है दूसरी सिटी है इंडिया की जिसके पास मेट्रो रेल की अरेंजमेंट्स हैं, मेट्रो रेल फैसिलिटीज आर देयर इन दिल्ली, एंड यू मेनी ऑफ यू मस्ट हैव ट्रेवल्ड विद द दिल्ली मेट्रो ऑल्सो. नाउ देयर आर सम एक्टिविटीज विच इज टू बी डन बाई यू किड्स ओनली. आई एम जस्ट रीडिंग दिस थिंग्स. डू यू हैव एनी आइडिया अबाउट द इंजन्स दैट पुल रेलवे ट्रेन्स? आपको इंजन्स के बारे में कोई आइडिया है जो रेलवे ट्रेन्स को, जो पीछे जो वैगन्स लगे होते हैं, जो कोचेस लगे होते हैं, उनको पुल करती हैं, उनको खींचती हैं? तो ये पिक्चर देख के तो यू कैन अंडरस्टैंड दिस इज द स्टीम इंजन, ओके, जो कोल बर्न करके जिसको चलाया जाता था अर्लियर टाइम्स में. सो दिस इज द स्टीम इंजन, दिस इज द आई थिंक इलेक्ट्रिक इंजन, क्योंकि ये इलेक्ट्रिसिटी के पोल्स हैं, इलेक्ट्रिसिटी से पावर होके दीज इंजन्स रन, एंड दिस इज द आई थिंक मेट्रो रेल्स, ओके, मेट्रो ट्रेन्स, एंड दिस इज द नॉर्मल रेलवे इंजन्स, डीजल इंजन्स, ओके, विच रन बाई फ्यूल लाइक पेट्रोल एंड डीजल. Fine, but you have to confirm these things by yourself. You have to do some kind of research for these picture activities, okay, from internet. So try to write their names, and you have to write the names of these railway engines over the place, blank place over here. So this is the steam engine, this is the normal railway engine or diesel run engine, okay, because to run these engines, fuel like petrol, diesel, it is being used, and this is the metro train or metro engine. Now, have you traveled recently by train? Recently का मतलब है हाल फिलहाल में, okay, currently. तो अभी तो जब से lockdown हुआ है, I think many of you must not have taken the rail journey, train journey, because the railways have not resumed their normal functions yet all over the country, okay. So, some earlier train journey also you can consider for this point, okay, rail travel journey done by you in previous time. So,
रिकॉल व्हाट टाइप ऑफ रेलवे इंजन्स वर यूज्ड टू पुल योर कंपार्टमेंट. तो आपको रिकॉल करना है, आपको याद करना है कि किस तरीके का रेलवे इंजन था जो आपके कंपार्टमेंट, कंपार्टमेंट का मतलब है जो आपके, आप जिस बॉगी में बैठे थे, आप जिस रेल के डब्बे में बैठे थे, कोच में बैठे थे, तो आपके उस कंपार्टमेंट को, उस रेल के डिब्बे को किस टाइप का रेलवे इंजन पुल कर रहा था. एंड यू मे टेक हेल्प फ्रॉम योर पेरेंट्स एंड टीचर्स. यस, फॉर योर हेल्प पेरेंट्स एंड टीचर्स दे आर ऑलवेज अवेलेबल देयर, बट फर्स्ट यू हैव टू गिव इट अ ट्राई बाय योरसेल्फ. यू कैन टेक अ रफ नोटबुक एंड यू कैन राइट डाउन योर प्रीवियस डन रेलवे जर्नी. व्हाट वाज योर एक्सपीरियंसेस, हाउ डू यू फील, व्हाट यू हैव सीन एट द रेलवे स्टेशंस, ओके, व्हाट डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ सीन्स, व्हाट डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ थिंग्स, पर्सन्स, पीपल, शॉप्स यू हैव सीन एट द रेलवे स्टेशन, what kind of railway tracks and besides railway tracks what other things you were seeing on the railway tracks, okay, what type of trains you have seen over there, what was their structure, what was their size, what things they were carrying. So whatever points come in your mind, whatever highlights you can recall from your that rail journey, you can also mention the place, that from which place to where you were traveling by via that train. Okay, so that, like this, you have to write an essay over your rail traveling, rail journey. Okay, so kids, for this part of this chapter explanation video, this much only. Whatever is the remaining topic that I am going to discuss with you in the next part of this chapter explanation video. Okay, so that's all for today's class. Whenever you get time, you can also read the chapter. Okay, at least 2 to 3 times. So take care of your health, take care of your studies. Thank you for the class.